Hello students, how are you? I am here to discuss chapter number 12, Beaks and Claws. This chapter is related to the environment studies, class 4th. Chapter is specially designed for the students of Mahatma Gandhi Government English Medium Schools, specially established in Rajasthan. So let's start the chapter. In this chapter, you will get information related to the different birds. Birds are very beautiful. In the picture you have seen different type of birds are you can easily visible which are sitting on the tree and watch and write. There is a question: which birds can you see in the picture? You can easily count the birds 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So total 8 birds. Now you are thinking, आप सोच रहे हैं कि 8 birds कैसे हुई. One bird which is sitting inside the nest near the sparrow. Sparrow के पास आप देखिए, यहाँ पर एक bird, छोटा bird बैठा हुआ है, जिसको हम क्या कहते हैं, weaver bird कहते हैं. Later we will get the description related to weaver, जिसको भैया पक्षी भी कहते हैं. नेक्स्ट, इन द पिक्चर काउ एंड गोट्स आर ऑल्सो विजिबल. ओके, आपको काउ और गोट भी दिखाई दे रहे हैं. यस, दे आर सिटिंग अंडर द ट्री. व्हाई दे डू नो डिड नॉट कंसिडर देम बर्ड्स? वेरी इजी क्वेश्चन, यू ऑल नो. वेरी करेक्ट, दे डजेंट हैविंग विंग्स, दे डजेंट हैविंग फैदर्स. उनके फैदर नहीं हैं, उनके विंग्स नहीं हैं. सो दे आर मैमल्स, दे कांट फ्लाई. So they are not considered in the family of birds. Among these, which birds do you find most beautiful and why? The answer of this question varies. Alag alag aapka answer aa sakta hai. Most of the students like peacock. You can write, make a picture of peacock and write about the peacock. Most of the students give the answer parrot. They can also write about the characteristics of the parrot and write about its main features. So cranes, you can write any other answer. Okay, come to the next paragraph. Do this also, make a list of other birds found in your area and draw pictures of some of them. Aapke ilake mein kaun kaun se chidiya dikhte hain, birds ke write down in your name in your copy and draw their pictures also. Okay, next, sit in a circle in your class. So we have done this activity in your class. आप सभी बैठ गए थे and consider yourself as one bird and copy its sound. आप उसकी आवाज़ निकालेंगे and say what it's eat. वो क्या खाती है वह आपको बताना है. Very enjoying activity. और next phase, come let us learn about some birds of Rajasthan. So we all are the native of Rajasthan. So here is the picture of birds which are found in Rajasthan. Number one, Hudhud. This bird is almond colored. इसका रंग कैसा है? बादाम के जैसा है. Black strips और काली धारियाँ आप देख रहे हैं इसके बॉटम वाले पार्ट पर. करेक्ट, आर फाउंड ऑन टेल. देखिए पूंछ के पास है. एंड फेदर ऑफ दिस बर्ड कैसे हैं? ब्लैक स्ट्रिप फेदर्स हैं. एंड देर इज ए क्राउन, ऊपर देखिए सर पे एक ताज है इसके. ऑन इज इट्स हेड वेयर स्टार्ट फ्लाइंग एंड वाइल सेटलिंग डाउन द क्राउन. और जब फ्लाई करती है तो क्राउन को क्या कर देती है? नीचे कर देती है. एंड स्प्रेड लाइक ए द क्राउन, स्प्रेड लाइक ए और बाद में फ्लावर की तरह स्प्रेड हो जाता है. विथ इट लॉन्ग ट्विस्टेड बीक, उसकी देखो लंबी मुड़ी हुई बीक है. बीक मतलब चोंच है. इट ईट्स इंसेक्ट, उसे क्या करती है? इंसेक्ट्स को खाती है. वर्म्स को खाती है, कीड़े मकोड़ों को खाती है. और ये कहाँ मिलते हैं? आपने देखा है ग्राउंड में वो चोंच मारती रहती है और उनको खाती रहती है. इट इज एडवांटेजेस फॉर द क्रॉप फील्ड्स, और ये सबसे अच्छा कहाँ है? क्योंकि ये पेस्ट फ्री कर देती है. वहाँ पर जो वर्म्स और इंसेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं तो जो फार्मर्स हैं उनके लिए बड़ी बेनिफिशरी होती है. ये वहाँ पर सभी चीज़ों को, जो भी कीड़े मकोड़े होते हैं इंसेक्ट वर्म, उनको खा जाती है और जो ग्रेन्स हैं क्रॉप्स को सेव करती है. नेक्स्ट, वीवर बर्ड. हैव यू सीन ए वीवर बर्ड? वेरी इंटरेस्टिंग,
आपने देखी है भैया, वीवर, इट इज़ स्मॉल बट इंटेलिजेंट बर्ड। ये बहुत छोटी होती है और बट वेरी इंटेलिजेंट, बिल्कुल आपकी तरह बहुत इंटेलिजेंट है। इट इज़ नोन फॉर इट्स आर्ट ऑफ वीविंग ब्यूटीफुल लॉन्ग नेक वाटर पॉट लाइक नेस्ट। और ये कैसा बनाती है, बहुत अच्छा इसको अपना ब्यूटीफुल लॉन्ग नेक, जैसे वाटर पॉट होता है लंबा, उसी के शेप में ये वीवर बर्ड क्या करती है, फाइबर्स को लेती है, बारीक बारीक फाइबर लेती है। कहाँ से लेती है, नियर द क्रॉप फील्ड, जो फसल होती है उसी के वहाँ से फाइबर्स को लेती है, वो ग्रास से निकालती है और फिर उससे लेकर ये क्या बनाती है, धीरे धीरे अपना नेस्ट तैयार करती है, जो कैसा होता है, वाटर पॉट लाइक नेस्ट होता है और फिर उसमें उल्टी लटक जाती है। दिस नेस्ट कैन बी फाउंड हैंगिंग ऑन ट्रीज नियर क्रॉप फील्ड। अगर आप कभी विलेज की तरफ विजिट आपने किया है तो आस्क योर मदर एंड फादर, दे हैव सीन इट, तो उन्होंने देखा है, वो आपको इसका जवाब देंगे। बट इट पीक्स इज थिक, पर ये दिखने में कैसी लगती है, इट्स लाइक ए स्पैरो, चिड़िया की तरह दिखती है, यानी कि छोटी गोरैया की तरह दिखती है। बट इट बीक इज थिक, उसकी जो बीक होती है, स्पैरो की बीक थिक नहीं होती है, इसकी थिक होती है। एंड टेल इज स्मॉल, और पूंछ क्या होती है, छोटी होती है। ये टीयर थिक लीव्स ग्रासेस, उनको तोड़ती है एंड रिमूव लाइक थ्रेड लाइक फाइबर, और उसमें से एक थ्रेड लाइक फाइबर को निकालती है। विद दिस वायर इट मेक इट नेस्ट, और उससे क्या बनाती है, घोंसला बनाती है। इट लीव्स इन ग्रुप्स, और कहाँ रहती है, ये ग्रुप्स में रहती है। ये भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है, वाइट लीव इन ग्रुप्स, बिकॉज नियर फार्म फील्ड्स, कहाँ रहती है, खेतों में रहती है। एंड मेक ए लॉट ऑफ नॉइस, और वहाँ पर बड़ी आवाज़ करती रहती है। समटाइम इट ईट अवे द ग्रेन्स ऑफ स्टैंडिंग क्रॉप, और खड़ी फसलों के जो अनाज होता है, ग्रेन्स दाने होते हैं, उन्हें खा जाती है। ओके, सो रिमेंबर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वीवर बर्ड, वेरी इंटरेस्टिंग बर्ड। अगर आप इस तरीके का घोंसला देखते हैं, ज़रूर उसके बारे में आपको बड़े मज़ा आएगा। नेक्स्ट है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये भी आपने देखा है, बड़ा हैवी बर्ड होता है, हैवी वेटेड बर्ड है। दिस बर्ड इज़ वन ऑफ द हैवी वेटिंग बर्ड, बड़ा भारी पक्षी है। ड्यू टू इज ह्यूज साइज, इसका ह्यूज मतलब बड़ा साइज होता है। इट इट लुक लाइक एन ऑस्टिच, ऑस्टिच कहाँ, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, उसकी तरह बड़ा साइज होता है, शुतुरमुर्ग की तरह। ब्लैक कलर इज फाउंड ऑन इट हेड, और उसके सर पर काला रंग होता है। इन द होल वर्ल्ड इट्स पॉपुलेशन, इसकी यानी कि पॉपुलेशन मतलब इसकी जनसंख्या कहाँ पर सबसे ज़्यादा है, हाईएस्ट इन द थार डेजर्ट ऑफ राजस्थान, राजस्थान के थार डेजर्ट में इसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल करेक्ट, राजस्थान के वेस्टर्न साइड में जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, वहाँ आप क्या देखेंगे, थार डेजर्ट है, तो वहाँ पर। और आगे हम पढ़ेंगे, इट इज़ आवर स्टेट बर्ड ऑल्सो, इट इज़ टू साई इन नेचर, ये बड़ा शर्मिला होता है। इट इज़ ऑल्सो नोन बाय द नेम ऑफ, ये क्या जाना जाता है, नेम ऑफ साई बर्ड, शाई, शर्मिला होता है। और इसको क्या कहते हैं, गोल्डन बर्ड भी कहते हैं। इट ईट्स इंसेक्ट एंड वर्म्स, और ये कीड़े मकोड़ों को खाता है, जो कहाँ मिलते हैं, ग्रेन्स में मिलते हैं। देयर नंबर इज रिड्यूसिंग एट प्रेजेंट, इसकी जो संख्या है वो धीरे धीरे क्या हो रही है, घट रही है। और इसको बचाने के लिए, टू प्रोटेक्ट दिस स्पीसीज इट वॉज डिक्लेयर द स्टेट बर्ड ऑफ राजस्थान, और बचाने के लिए इसको राजस्थान का क्या है, स्टेट बर्ड अनाउंस किया है। इन द ईयर 1981 में इसको अनाउंस कर दिया था स्टेट बर्ड। ओके, रिमेंबर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। देयर आर सम क्वेश्चंस व्हाट वी हैव रेड अर्लियर, सो रेडी फॉर द आंसर्स, देयर आर सम क्वेश्चंस फॉर यू। Why does the weaver bird mostly make its nest only on the trees near field? वो खाली खेतों में ही क्यों बनाती है weaver bird अपना घोंसला? Correct. तो हमने पढ़ा था कि it make nest from the fine fiber that taken from the crop field. Crop field से जो fine fibers लेती है
बिल्कुल यहाँ पर लिखा हुआ है थ्रेड लाइक फाइबर फ्रॉम इट एंड विद द वायर इट मेक द नेस्ट, और वहाँ क्या रहती है, इन ग्रुप्स नियर द फार्म फील्ड एंड मेक लॉट ऑफ नॉइस एंड समटाइम इट ईट अवे द ग्रेन्स ऑफ द स्टैंडिंग क्रॉप, और वहीं पर इसको खाना भी मिल जाता है और इसका नेस्ट बनाने के लिए इसको रॉ मटेरियल भी मिल जाता है. सो राइट द आंसर, वीवर द वीवर बर्ड मोस्टली फाउंड इन द इट नेस्ट नियर द ट्री नियर द फील्ड बिकॉज फ्रॉम वेयर इट गेट द फाइन फाइबर्स एंड फ्रॉम द फील्ड इट ऑल्सो गेट पेस्ट एंड ग्रेन्स ऑल्सो टू ईट. ओके, वाई इज हुदहुद बर्ड यूजफुल टू फार्म्स, जो हुदहुद है वीवर बर्ड को ही कहते हैं तो वो फार्म्स के लिए क्यों बेनिफिशियल है. सेम आंसर है, इट प्रोटेक्ट द फार्म क्रॉप फील्ड्स फ्रॉम द पेस्ट इंसेक्ट एंड वर्म्स, उनसे ये बचाता है इसलिए ये बड़ा यूजफुल है. वाई इज ग्रेट इंडियन बस्टर्ड आर स्टेट बर्ड, द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इज नोन एज आवर स्टेट बर्ड फ्रॉम 1981 बिकॉज इट्स पॉपुलेशन इज इन द वर्ल्ड मोस्टली फाउंड इन थार डेजर्ट एंड थार डेजर्ट लाइज इन वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान. ओके, यू मस्ट हैव सीन मैनी बर्ड्स सिटिंग इन ट्रीज ब्रांचेज एंड वायर्स, आपने देखे हैं चिड़ियाएँ तारों पर बैठी रहती हैं, पेड़ों की ब्रांचेस पर बैठी रहती हैं. वाई डू दीज बर्ड्स नॉट फॉलन डाउन, क्यों नहीं गिरती हैं, तो इसका आंसर क्या है, बिकॉज दीज बर्ड्स डू नॉट फॉल फ्रॉम द ब्रांच इवन वाइल स्लीपिंग ड्यू टू इस, क्या करती हैं, दे हैव द फाइन क्लॉज, क्लॉज क्या करते हैं उसके पंजे होते हैं, ड्यू टू इस बर्डन देयर क्लॉज ऑटोमेटिकली बैंड, जब वो बैठते हैं तो क्लॉज क्या करते हैं ऑटोमेटिकली बैंड हो जाते हैं एंड फॉर्म्स ए स्ट्रॉन्ग ग्रिप ऑन द ब्रांच, और एक अच्छी मजबूत पकड़ बना लेते हैं किस पे, ब्रांच पे, टहनी पे, और इसके कारण क्या होता है, दे डू नॉट फॉल फ्रॉम द ब्रांच इवन फ्रॉम स्लीपिंग, सोते हुए भी वो उनके पंजे मजबूती से पकड़े रहते हैं. नेक्स्ट है एक्सप्लोर एंड राइट आवर स्टेट बर्ड इज ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, अभी हमने पढ़ा करेक्ट फ्रॉम 1981 ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इज आर स्टेट बर्ड विच इज आर नेशनल बर्ड, वेरी सिंपल क्वेश्चन, यू ऑल नो इट्स आंसर, पिकॉक, यस, draw the picture of peacock and write some characteristic about peacock also. Why different type of claws? Now we will discuss, after discussing the birds, now we will discuss about their type of claws and then later we will discuss about beaks, unki chonch ke bare mein padhenge. Why different claws? Ab panjo ke bare mein humne padha ki panjo se wo pakad lete hain मजबूती से, ऑटोमेटिकली वो बैंड हो जाते हैं और फिर वो ब्रांचेस पे या वायर्स पे इजीली क्या है बैठ सकते हैं और इवन दे कैन स्लिप वेरी इजीली. दिस टाइप ऑफ क्लॉज वेयर देयर इज मेम्ब्रेन इज बिटवीन हेल्प इन स्विमिंग एज ऑफ डक्स, फिगर 12.5 में क्लॉज ऑफ स्विमिंग आप देख रहे हैं कि पंजे कैसे होते हैं, बीच में क्या है इनके मेम्ब्रेन है, एक झिल्ली होती है, वाइट वाइट दिख रही है आपको, ये क्या करती है, ऐसी क्लॉज किन के दिखेंगे, डक्स के दिखते हैं, जो डक्स होते हैं तो डक्स कहाँ स्विमिंग, दे कैन ईजिली स्विम इन वाटर, तो डक्स हैं, स्वैन्स हैं, हंस होता है उनके आप ये देखेंगे तो इस तरीके की आपको मेम्ब्रेन देखने को मिलेगी. 12.6 में क्लॉज टू होल्ड द ब्रांच, अगर जैसे आपने पिजन को देखा है इनके क्लॉज आपने देखे हैं स्पैरो वगैरह के, तो वो क्लॉज किस तरीके से ऐसे होते हैं, जो दिस टाइप ऑफ क्लॉज विच देर थ्री फिंगर स्प्रेड इन फ्रंट, तीन फिंगर आगे की तरफ निकली होती हैं, वन फिंगर एट द बैक पीछे की तरफ होती है, थ्री फिंगर आगे की तरफ, वन फिंगर एट द बैक, हेल्प इन सिटिंग ऑन द ब्रांचेज, जो टहनियों पर ब्रांचेज पे बैठने पे हेल्प करती है, लाइक दोज ऑफ स्पैरो, बिल्कुल स्पैरो यानी कि गोरैया की तरह बैठने में मदद करती है. नेक्स्ट, दिस टाइप ऑफ क्लॉज स्प्रेड आउट टूवर्ड्स द फ्रंट ऑफ फीट हेल्प इन वॉकिंग, और ये आप 12.7 में देख रहे हैं, ये जो क्लॉज हैं ये क्या करते हैं, ग्राउंड पे चलने में मदद करते हैं, हेल्प इन वॉकिंग ऑन स्मूथ सॉफ्ट सरफेस लाइक दोज ऑफ हिरोन्स, हिरोन्स
वैरायटी है किसकी, ईगल की ही एक वैरायटी है। ए स्ट्रॉन्ग क्लॉज ऑफ दिस काइंड विच इज स्लाइटली बैंड, आगे की तरफ बैंड होती है, विथ शार्प नेल्स, उसके पंजे भी होते हैं, लाइक इन कैचिंग द प्रे, अपने शिकार को आसानी से पकड़ सकती है, जैसा हॉक यानी कि बाज जो होता है 12.8 में क्लॉज ऑफ कैचिंग प्रे के दिखाए गए हैं, जो बाज होता है, चील होता है आप देखेंगे, क्लॉज टू क्लाइंब इरेक्ट सरफेस, अब टेढ़े मेढ़े जो सरफेस है उन पे चढ़ने के लिए, 12.9 में जो क्लॉज दिखा देख रहे हैं आप, दिस टाइप क्लॉज विथ टू फिंगर स्प्रेड एट फ्रंट, दो फिंगर आगे की तरफ निकली हुई है और दो पीछे की तरफ निकली हुई है, ये क्या करते हैं कैसे भी सरफेस पे क्लाइंब कर लेते हैं, हेल्प द बर्ड टू क्लाइंब द ट्री, पैरेट के आपने देखे हैं चढ़ जाते हैं, वुड पीकर के आपने देखे हैं, ये सब इजीली वहाँ पर पेड़ों पर चढ़ जाते हैं। नेक्स्ट, वाई डिफरेंट टाइप ऑफ बीक्स, अब चोंच आप देख रहे हैं पक्षियों की चोंच अलग अलग होती है, 12.10 में जो बीक आप देख रहे हैं ये टीरिंग फ्लैश, यानी कि आपने हिरोन को देख लो, हॉक को देख लो, ईगल को देख लो, वल्चर को देख लो, जो फ्लैश सीटिंग होते हैं उनकी बीक्स आगे से मुड़ी हुई होती है, इरेक्ट होती है, लाइक ईगल पॉइंटेड होती है फ्रंट, ठीक है, फ्लैश खाते हैं ये लोग, दिस टाइप ऑफ थिन लॉन्ग बैंड बीक हेल्पिंग सकिंग द फ्रूट्स जूस, जूसेस यानी कि फलों का जो जूस होता है उसको सक करने में काम में आते हैं, फिगर 12.11 में जो दिखाया है बीक ऑफ सक फ्रूट जूसेस लाइक द हमिंग बर्ड बाइल, हमिंग बर्ड होती है वो, उसकी लंबी बीक होती है, छोटा पक्षी होता है और वो क्या करता है फूलों से रस निकाल लेता है, उड़ता रहता है और रस लेता रहता है, दिस टाइप ऑफ लॉन्ग बीक हेल्प इन पिकिंग इंसेक्ट वर्म एंड ईटिंग द वेट मर्ड जहाँ इलाके हैं कीचड़ वगैरह होता है वहाँ आपने देखा होगा, उसको सैंड पाइपर कहते हैं, और 12.12 में ये पिकिंग इंसेक्ट वर्म, वो वहाँ से क्या करता है वेट मर्ड से जो कीचड़ होता है वहाँ से इंसेक्ट्स को पकड़ पकड़ के खाता है, 12.3 में आप ये देखेंगे ए स्ट्रॉन्ग बिग बीक लाइक द हेल्प इन ब्रेकिंग वुड एंड रीज द इंसेक्ट एंड वर्म, ये स्ट्रॉन्ग बीक आप देख रहे हैं जो लकड़ी को तोड़ने में काम में आती है एंड रीचिंग द इंसेक्ट और कीड़े मकोड़े को भी खाती है, लाइक दैट ऑफ किसकी होगी, लकड़ी को कौन काटेगा, वुड पिकर, ठीक है, दिस टाइप ऑफ फैट स्मॉल स्ट्रॉन्ग बीक इज यूज टू बीक एंड ईट ग्रेन्स, ये आपने देखी है स्पैरो की, करेक्ट, ब्लू रॉबिन होती है, स्पैरो होती है, दाने खाती है, और तो उसकी कैसी होगी, छोटी चोंच होती है पर बड़ी आगे से मजबूत होती है जो दाने को तोड़ देती है। ओके, नाउ वी आर हियर टू डिस्कस एक्सप्लोर एंड राइट, कुछ खोजेंगे और लिखेंगे, ऑब्जर्व द क्लॉज एंड बीक्स ऑफ दीज बर्ड्स एंड मेक अस, अंदाज़ा लगाना है लाइक वेयर आर दे सीन, कहाँ दिखाई देते हैं, नंबर वन स्वैन, क्रेन है आपको दिखाई दे रहा है नियर द वाटर फील्ड, वाटर बॉडीज पे दिखता है, पॉन्ड में दिखेगा आपको, वहाँ दिखता है, क्या करता है उसकी लॉन्ग बीक होती है फॉर ईटिंग कैचिंग फिशेज, करेक्ट, वर्म्स एंड इंसेक्ट दैट फाउंड इन वाटर बॉडीज, पानी में जो मिलते हैं उनको खाता है, देन रोबिन बर्ड है, कैसी है बीक इसकी, ईटिंग ग्रेन्स, दाने खाने के लिए है, और कैसी है स्ट्रॉन्ग बीक है पर कैसी है छोटी है, ओके, नेक्स्ट, फिर है वुड पैकर, देन फोर्थ में ईगल, फिफ्थ में अगेन लाइक स्पैरो या आप बता सकते हैं वुड पैकर की तरह है, नेक्स्ट स्पैरो, देन ईगल एंड लास्ट वन सेवन्थ आउल, व्हेन द बर्ड सिट ऑन द ट्री ब्रांचेस और वायर द बर्डन ऑफ इट्स वेट फॉल ऑन इट्स क्लो, जब आपने देखा एक क्वेश्चन भी आया था व्हाई द बर्ड्स नॉट इवन फॉल व्हेन दे
दे सिटिंग ऑन वायर एंड ब्रांचेस. रीज़न क्या बताया था? ड्यू टू इट्स क्लॉज. क्लॉज को क्या कर देती है? मजबूती से ऑटोमेटिकली बैंड कर देती है, और बैंड करने के बाद वो क्या है, आसानी से ग्रिप बन जाती है उनकी. ड्यू टू इट्स बर्डन, बर्डन जब उस पर पड़ता है, देयर क्लॉज, उनके पंजे ऑटोमेटिकली क्या होते हैं, बैंड हो जाते हैं, एंड फॉर्म्स ए स्ट्रॉन्ग ग्रिप, और एक ग्रिप बन जाती है किस पे, ब्रांच पे बन जाती है, टहनी पे. बिकॉज ऑफ दीज बर्ड्स डू नॉट फॉल फ्रॉम द ब्रांच इवन वाइल स्लीपिंग, और सोते हुए भी वो वहाँ से गिरते नहीं हैं. डू दिस ऑल्सो, कलेक्ट पिक्चर्स ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ बर्ड्स, अलग अलग बर्ड्स के आप पिक्चर देखेंगे और उनको पेस्ट देम इन योर नोटबुक, अपनी नोटबुक में पेस्ट करेंगे. कलेक्ट इंफॉर्मेशंस ऑन व्हाट डू पीपल्स डू टेक केयर ऑफ बर्ड. और इस समय पत्रिका ने भी एक पक्षी परिंडे लगा हुआ अभियान चला रखा है पक्षी बचाने का. इस समय गर्मी का मौसम है, अप्रैल का टाइम है, आपको जहाँ भी छोटे पक्षी मिलते हैं उनके लिए आप डब्बा रख दीजिए, बॉक्सेस रख सकते हैं, कार्टून्स रख सकते हैं, कुछ ग्रेन्स डाल सकते हैं, वाटर की फैसिलिटी अवेलेबल करवा सकते हैं. किसी भी जो भी वेस्ट आपकी बॉटल है उसको आप अपने घर पर लगा कर उसमें वायर से उसको हैंग कर सकते हैं, और जहाँ पर बर्ड्स को अपना फूड ग्रेन्स मिल सकता है, और उसके बारे में आप इंफॉर्मेशन कर सकते हैं. व्हाट वी लर्न इन दिस चैप्टर, बर्ड्स आर ऑफ डिफरेंट काइंड, वी हैव सीन द डिफरेंट बर्ड्स विच आर लिविंग इन सराउंडिंग अस, देयर क्लॉज एंड बीक्स आर यूजफुल फॉर डिफरेंट फंक्शन. हमने जाना कि किस तरीके से चिड़िया, बर्ड किसे कहते हैं, हैविंग फैदर कैन फ्लाई, हैविंग विंग्स, हैविंग बीक्स, चोंच होती है, एंड क्लॉज होते हैं उसके पंजे. क्लॉज हमने देखा क्या काम आते हैं, क्लॉज कैसे होते हैं, डक के क्लॉज देखे, मेम्ब्रेन वाले होते हैं, आगे हुड निकले रहते हैं, पीछे फ्लैश सीटिंग के होते हैं, किस तरीके से इरेक्टेड सरफेस पे चढ़ने के लिए भी होते हैं, सभी तरीके के क्लॉज को हमने देखा. लॉन्ग बीक्स को भी देखा, स्ट्रॉन्ग बीक्स को भी देखा. लॉन्ग बीक्स जैसे क्रेन की है, वुडपैकर की है, और आपने देखा जो अपने जूसेज होते हैं, फ्रूट जूसेज होते हैं, उनको भी सक करने के काम आता है. सो लर्न अंडरस्टूड नाउ टेल, ऑब्जर्व द स्टूडेंट्स, ऑब्जर्व द स्टूडेंट्स अराउंड बर्ड्स अराउंड यू एंड करेक्ट इन्फॉर्मेशन अबाउट देम. उनके बारे में आप जानकारी इकट्ठा कीजिए. डू दिस एक्टिविटी एंड राइट इन द कमेंट बॉक्स अबाउट द चैप्टर. एनी क्वेरीज राइट इन द कमेंट बॉक्स. First, name of birds. You can write the any name of the birds. We have read lot of birds. Which bird you like most? Write about it. Color of bird. Claws of birds कैसे हैं? पंजे कैसे हैं? What does it क्या खाती है? Where does it live? रहती कहाँ है? How its beak? उसका चोंच कैसी है? All birds seem similar. सभी एक जैसे होते हैं. Have beaks and claws of various type. चिड़िया तो है. Beaks हैं उसके. सभी तरीके के होंगे. But उसके बीक्स अलग हैं, क्लॉज अलग हैं. इसके बेसिस पे वी कैन डिस्टिंग्विश डिफरेंट बर्ड्स, उन्हें हम उन्हें अलग कर सकते हैं. सो होप यू एंजॉय दिस चैप्टर. गुड बाय. जय हिंद.